अचानक इस आदमी के हाथ से अंडा गिरकर फूट जाता है, पर उसमें से धातु जैसी खड़खड़ाहट जैसी आवाज आती है। आदमी जल्दी से उसको उठाता है और उसका निरीक्षण करता है। दरअसल अंडे के अंदर सोना था। आदमी जल्दी से बत्तख के अंडे को प्रयोगशाला में ले गया। परीक्षण के बाद उसको पता चलता है कि वो 99% तक सोना था। आदमी अपनी पत्नी को इस खोज के बारे में बताता है। इससे खुश होने के बजाय उसकी वाइफ रोने लगी, क्योंकि उसने अभी अभी बत्तख को एक किसान से बेच दिया था। आदमी जल्दी से किसान के पास जाता है और उस बत्तख को 2 गुना ज्यादा दाम में खरीदने का ऑफर देता है। किसान तुरंत उसकी बात मान जाता है, लेकिन जब वे बत्तख को ढूंढने गए तो पाया कि सभी बत्तखें एक जैसी दिख रहे हैं। पर तभी उनको याद आता है कि बत्तख कुत्ते की आवाज सुनकर डर के मारे अंडा दे देती थी। पूरा परिवार कुत्ते की तरह भौंकने लगता है और तभी सारे बत्तख डर के मारे फटाफट अंडे देने लगते हैं, लेकिन किसी भी अंडे से सोना नहीं निकलता है।